हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे बोट। क्योंकि अभी कोरोना चल रहा है और कहीं जा नहीं सकते हम लोग और घर में बैठे बैठे बोर हो गए, तो चलो बनाना चालू करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बोतल की फनल काट ली है और अब हम सीजर से इसके ऐसे इक्वल लाइंस काट लेंगे। तो चलो काट के मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस, ये काटने के बाद ऐसे दिखेगी और हमने एक ढक्कन लेके इधर पे ऐसे चिपका दिया था, एक ढक्कन लेके उसके बीच पे, और इधर पे अंदर पे ग्लूइंग कर दी थी और एक होल कर दिया था मोटर घुस सके करके। तो अभी हम एक फ्लैट सरफेस लेके उसे ऐसे दबा लेंगे। दबा लेते हैं हम लोग। दबाने के बाद ये ऐसे कुछ दिखेगी और अब हम इसे मोड़ लेंगे ऐसे, इस तरीके से। ट्विस्ट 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 ट्विस्ट, ऐसे ही सिंपली हमने ये सारी मोड़ लिया। तो ये ऐसे दिखते हैं। ये तो पूरी कंप्लीट हो गई। अब चलो बोट पे आते हैं। तो उसकी सबसे मेन चीज़ है ये सोल। हमने एक पीस लिया, हमारे पास 2 पीस है। पहले हम फर्स्ट पीस लेके ऐसे कार्डबोर्ड की स्ट्रिप काट लेंगे। ऐसे तो 2 काटे हमने, ये रहे। अब हम इसे, ये इतने साइज के नहीं होंगे गाइस, इससे इतने बड़े होंगे, तो हमने वैसे ही काट लिया। और अब हम इन्हें ऐसे फेविकॉल की हेल्प से स्टिक कर देते हैं। चलो, तो गाइस हमने एक पे स्टिक कर ली है। आपको और एक पीस स्टिक करके दिखाते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग एक पीस लेंगे और फेविकॉल लेके उस पे लगा देंगे। कॉर्नर्स पे ही लगानी है, ध्यान देके। तो चलो लगा लेते हैं। हमने इस तरीके से लगा लिया इसे, इस तरीके से। तो अब हम अपने उंगली लेके इसे फैला लेते हैं। तो हमने ऐसे फैला लिया इसे। अब हम अपनी ये पीस लेंगे बोट की और उस पे ऐसे स्टिक कर देंगे। तो चलो हम स्टिक करते हैं। So like this, it is sticked. ये स्टिक हो गई है हमारी। हमने इस तरीके से इसे स्टिक कर लिया है। ये स्टिक हो चुकी है गाइस। अब हम अपनी दूसरी कार्डबोर्ड की पीस लेंगे और पीछे और आगे की नाप लेते हैं और कट कर लेंगे। तो चलो कट कर लेते हैं। गाइस, हमने ये पीछे के लिए काटी है खाली। सो गाइस, हमने यहाँ पे 2 कार्डबोर्ड के पीस ऐसे लगा लिए हैं। तो हमारी ये बोट टोटली तो रेडी होने वाली है। अभी हम अपने मोटर स्विच और एक बैटरी होल्डर की कनेक्शन कर लेंगे। हमने करी हुई है यहाँ पे कनेक्शन, अब देख सकते हैं। अब हम हमारी फैन लेके इस पे मोटर के नीडल पे लगा देंगे। तो चलो लगा देते हैं। तो गाइस, हमने लगा लिया और अब हम दिखाते हैं आपको ये कैसे घूमती है। तो ये घूमने लग गई गाइस। पहले ये ऐसी थी, अब ये ऐसी है। तो गाइस, ये फैन और मोटर की कनेक्शन तो ठीक है। अब हम फैन को मोटर से निकाल लेते हैं और हमारी चक्कू लेते हैं और कार्डबोर्ड पे मोटर घुसाने के लिए होल कर देंगे। तो चलो होल कर लेते हैं। सो गाइस, हमने यहाँ पे ऐसे मोटर घुसा लिया है पीछे तरफ और हमने अभी डबल साइडेड टेप लेनी है और मोटर पे लगा के, स्विच पे लगा के पूरी अच्छे से चिपका देनी है। तो चलो काम कर। सो गाइस, हमने यहाँ पे इस तरीके से कनेक्शन को चिपका के यहाँ पे एक स्टिक लगा के उस पर स्विच लगा दिया। तो गाइस, ये कनेक्शन तो हो गई है। अब भी हमारे बोट बनाने बाकी है। तो उसके लिए हम सबसे पहले दूसरी सोल की पीस लेके अब हम इस चाकू को लेंगे और इस
दूसरी सोल की पीस से एक स्ट्रिप कट कर लेंगे। तो चलो काटते हैं। गाइस हमारी बूट रेडी है। ये थोड़ी स्टाइलिश लुक भी देती है और ये बहुत अच्छी भी है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस। और गाइस आपको लास्ट पे एक बात बताना तो भूल गया मैं, इस फैन को जरूर लगा देना वरना ये कभी नहीं चल पाई। और इस स्विच को भी जरूर ऑन कर देना। और जैसे ही आप स्विच को ऑन करते हो वैसे ही लाइक और सब्सक्राइब को भी स्विच के ऑन कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।